أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير ربي زدني علما ويا قومي لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. دو آیات مبارکہ ہیں سورہ ہود اور 12 سے 12. آیت نمبر 89 اور 90، یعنی یہ ہے 89 اور 90، دو آیات ہیں. اور اے میری قوم، میری مخالفت تمہیں ایسے کام پر نہ اکسائے کہ تم پر ویسا عذاب آئے جیسا قوم نوح یا قوم ہود یا قوم صالح پر آیا تھا. اور لوط کی قوم کا علاقہ، بستی بھی تم سے کچھ دور نہیں، یعنی وہ علاقہ آپ کے راستے میں ہے. جب آپ آتے جاتے ہیں تو اس راستے کو آپ دیکھتے ہیں، اس علاقے کو، اس بستی کو دیکھتے ہیں. اور تم اپنے رب سے مغفرت مانگو، استغفار کرو، معافی مانگو، جس کا ترجمہ بخشش کیا ہے، بخشش مانگو. پھر اسی کی طرف توبہ کرو. توبہ کیا مطلب؟ اسی کی طرف واپسی کرو، اپنی لوٹو اس کی طرف، توبہ کرو. بے شک میرا رب بڑا رحم کرنے والا ہے، تھوڑا بہت نہیں، معاف کرنے کے بعد کبھی تمہارے جرائم تم کو نہیں بتائے گا. میرا رب بہت زیادہ، بہت بڑا رحیم بھی ہے اور ودود بھی ہے، بڑا رحم کرنے والا، نہایت محبت کرنے والا ہے، رحیم بھی ہے، ودود بھی ہے. اب دیکھیے، کوئی بھی کیا ایسا شخص ہے، کوئی ایسا فرد ہے جس کا کوئی دشمن نہ ہو؟ اسلام کے تو بہت سے دشمن ہیں، بلکہ دشمن ہی دشمن ہیں، بہت کمی آپ کو دوست نظر آئیں گے. یہ اور بات ہے کہ دشمنوں کے دل میں بھی اللہ تعالیٰ محبت ڈال دیتے ہیں کہ وہ رحیم اور ودود ہیں، محبت ڈال دیتے ہیں. تو وہی لوگ جو اسلام کی دشمنی کر رہے ہوتے ہیں، اسلام کے دوست اور مخلص اور مومن بن جاتے ہیں. یہ شقاقی کا جو صیغہ ہے، یہ اردو میں بھی لوگ بولتے ہیں کہ بہت شقی القلب ہے، بہت شقی ہے. یہ سعید کے مقابلے میں بھی آتا ہے نا، سعید اور شقی. قرآن مجید میں بار بار یہ صیغہ استعمال ہوا ہے. یہاں بیان کیا یعنی شقاق، شقاق ہے شقن سباب مفعلہ کا مصدر. اس کا معنی کیا ہے؟ جانب، یعنی ایک جانب، یعنی دونوں ایک دوسرے کے مخالف سمت میں آمنے سامنے ہو جائیں، سمجھ رہے ہیں؟ یعنی صاف مخالفت اور مقابلے پر اتر آنا. لا یجرمنکم، تمہیں آمادہ نہ کر دے، تمہیں ابھار نہ دے، تمہیں اس بات کا مجرم نہ بنا دے، تمہارے لیے اس کا سبب یا باعث نہ بن جائے. یہ تمام معنی ہو سکتے ہیں، سمجھ رہے ہیں، شقاقی کے. اور حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنے قوم سے کہا، اور اے میری قوم، اور اے میری قوم، میری مخالفت تمہیں ایسے کام پر نہ ابھارے، یعنی میری عداوت اور دشمنی کی وجہ سے تم کفر اور فساد کو اختیار نہ کرو، ورنہ تم پر بھی اس تباہی و بربادی اور عذاب میں یعنی مبتلا کر دیے جاؤ گے، تم پر بھی وہ عذاب آ جائے گا جس میں قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح اور قوم لوط مبتلا ہوئی تھی. سوچو، غور کرو، میری مخالفت میں اتنا دور مت نکل جاؤ کہ تم بھی برباد کر دیے جاؤ جیسے یہ قوم برباد ہوئی تھی. اے میری قوم، یاد رکھو، یاد رکھنے کی بات ہے، دیکھو میرے ساتھ دشمنی کی وجہ سے تم دلالت اور کفر کی روش کو اختیار نہ کرو، ورنہ تم بھی اس عذاب کی گرفت میں آ جاؤ گے جس میں سابقہ قومیں مبتلا ہوئی تھی. اور دیکھو، غور و فکر کرو، سوچو اپنے بھلے کے لیے، کیا سوچنا ہے؟ دیکھو، اگر تمہیں قوم نوح علیہ السلام کے غرق ہونے اور قوم ہود کے آندھی کے ساتھ ہلاک ہونے اور قوم صالح کے چیخ اور زلزلے سے نیست و نابود ہونے سے عبرت نہیں ہوئی، کیونکہ ان کا علاقہ یا ان کا زمانہ تم سے دور تھا، بہت بعید تھا، بہت دور تھا، تو لوط علیہ السلام کی جو قوم ہے، لوط علیہ السلام کی قوم تو تم سے کچھ دور نہیں، نہ اسے زیادہ وقت گزرا ہے،
और ना उनका इलाका तुम्हारे इलाके से कुछ दूर है, है? दोनों चीजें जमान और मकान करीब ही हैं। तुम पर वाजे होना चाहिए, तुम पर वाजे हो कि ज्योग्राफी एतबार से भी मदियन का इलाका उस जमीन से मुत्तसिल वाक़े था जहां लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बस्ती थी। तो देखो, गौर करो, कौम लूत की बस्ती तो तुमसे कुछ दूर नहीं, ये तो अभी समझो कि गल की बात है, है? ये लूत अलैहिस्सलाम की जो कौम है इसका जमाना तो तुमसे कुछ भी दूर नहीं, वो तो अभी समझो कि जैसे कि यानी कल तुम्हारे सामने हलाक हुए हैं। इसमें दोनों बातें हो सकती हैं कि कौम लूत का जमाना तुमसे कुछ दूर नहीं है, या ये कि कौम लूत का इलाका भी तुमसे कुछ दूर नहीं है। जमानो मकान दोनों मुराद हो सकते हैं। सोचो जरा, गौर करो, क्या तुम देखते नहीं हो? क्या कौमों पे जब अजाब आता तुम्हें नजर नहीं आता कि कहीं जलजले आ रहे हैं, कहीं सैलाब आ रहे हैं, कहीं आंधियां आ रही हैं, कहीं टिड्डियां आ रही हैं, कहीं बीमारियां आ रही हैं, कहीं हलाकतें हो रही हैं, कहीं एक्सीडेंट हो रहे हैं? क्या तुम ये चीजें नजर नहीं आती? तुम्हारी आंखें खोलने के लिए ये चीजें काफी नहीं है? ये तुम्हें किफायत नहीं करती? वस्तग़फिरु रब्बकुम थुम्मा तूबू इलैह। इस्तग़फार की बड़ी फजीलत है और इसकी बड़ी बरकतें हैं। इसके लिए इंसान को बहुत ज्यादा कोशिश करनी चाहिए कि अपने खताओं की माफी मगफरत अपने रब से तलब करे, जैसे भी मुमकिन हो, अपने खताओं को याद कर करके और अपने गुनाहों को छोड़ छोड़ करके। अल्लाह, ये भी हमने किया है, ये भी किया, लेकिन अब छोड़ते हैं, अब तौबा करते हैं, आपकी तरफ वापस आते हैं, अब जो आपको पसंद है अब वो करेंगे, अब वो नहीं करेंगे जो मुझे पसंद है, है? तो यहाँ बताया इन रब्बी रहीम वदूद, जो हमारा रब है ना वो तौबा करने वालों के लिए बहुत मेहरबान है, बहुत उनसे मोहब्बत भी करता है। गौर करने की बात है कि अल्लाह ताला संगे दिल और बेरहम नहीं है, उसको अपने मखलूक और मखलूकात से कोई दुश्मनी भी नहीं है कि खामखा वो सजा दे, खामखा सजा देने ही को उसका जी चाहे, हैं? या उसके लिए ही उसने पैदा किया है कि आपको जहन्नम में डाल दे और अपने बंदों को मार मार कर ही वो खुश हो, हैं? जला जला कर ही वो खुश हो, ऐसा नहीं है। तुम लोग अपनी सरकशियों में जब हद से गुजर जाते हो और किसी तरह फसाद फैलाने से बाज ही नहीं आते, तब वो बादल नख्वास्ता तुम्हें सजा देता है। जब अम्मा अब्बा थक जाते हैं समझा समझा के, जब बच्चा किसी सूरत नहीं मानता, वरना आप माँ बाप अगर आप हैं तो आप खुद ही सोच लें कि आप अपने बच्चों को किस हद तक अपने गले लगाने को पसंद करते हैं और उसकी तकलीफ को किस कदर नापसंद करते हैं। अल्लाह माँ से ज्यादा प्यार करता है। तुम ख्वाह कितने ही कसूर कर चुके हो, जब भी अपने अफ़ाल पर नादिम होकर और शर्मिंदा होकर और तौबा करके इस्तग़फार करके माफी मांग के उसकी तरफ पलटोगे तो उसके दामन रहमत को अपने लिए खुला हुआ पाओगे, कुशादा पाओगे, क्योंकि वो मालिक अपनी पैदा की हुई मखलूक से वो बेहद बेइंतहा मोहब्बत रखता है। अगर आप गौर करें ना, हदीस शरीफ पढ़े इसी की रोशनी में, तो इस मजमून को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो खूबसूरत लतीफ मिसालों से समझाया है, वाज़े फरमाया है। एक मिसाल तो आपने ये दी है कि अगर तुमसे या तुम में से किसी का यानी कोई सफर पे हो, ठीक है, और उसका जैसे एक जंगल में, आप ये कहें कि रेगिस्तान में जहां ना पानी हो, ना खाने की कोई चीज हो, ना कोई दरख्त हो, बेआबो गया सहरा हो, और उसमें उसका ऊंट खो जाए, है? उसका ऊंट खो गया हो और उसके खाने पीने का सारा सामान भी उसे ऊंट पर हो, और वो शख्स उस ऊंट को ढूंढ ढूंढ कर मायूस हो चुका हो, थक गया हो, यहाँ तक के जिंदगी से बेउम्मीद होकर, नाउम्मीद होकर एक दरख्त के नीचे टेक लगाकर लेट गया हो, और ऐन उस हालत में अपनी मौत का इंतजार कर रहा हो, लेकिन ऐसी सूरत में वो देखे कि उसका ऊंट सामने खड़ा है, तो उस वक्त जैसी कुछ खुशी उसको होगी वो लफ्जों में बयान नहीं की जा सकती। हदीस में बयान किया है कि अल्लाह ताला कैसे खुश होता है अपने बंदों से, इससे बहुत ज्यादा खुशी अल्लाह को अपने भटके हुए और भूले हुए बंदों के पलट आने से होती है। और एक और मिसाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है, तो वो दूसरी मिसाल इससे भी ज्यादा मुतासिर करने वाली और मौसर है। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि एक दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कुछ जंगी कैदी गिरफ्तार होकर आए, उनमें एक औरत भी थी जिसका शीरख्वार यानी छोटा एक बच्चा जो दूध पीता है वो कहीं रह गया था। वो बेचारी माँ जो है ना वो तड़प रही थी,
वो इधर से उधर उधर से इधर अपने बच्चे को ढूंढ रही थी। आप तस्वुर कर सकते हैं ना, किसी का छोटा बच्चा, किसी माँ का छोटा बच्चा गुम हो जाए, जो जो उसके सीने से लगा रहता हो, जो उसका दूध पीता हो, वो बेचैन थी। और फिर वो जिस बच्चे को भी देखती ना, जिस बच्चे को पालती, उसको ना अपने सीने से लगा लेती, चिमटा लेती, और कभी उसको दूध पिलाने लग जाती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाल देखकर सहाबा से फरमाया, सहाबा से पूछा, क्या तुम लोग ये तवक्का कर सकते हो कि ये माँ अपने बच्चे को खुद अपने हाथों से आग में फेंक देगी? हैं, सोचो, फेंक सकती है? हमने अर्ज किया, हरगिज नहीं। खुद फेंकना तो दूर की बात है, वो इस बच्चे को आग में गिरता हुआ भी नहीं देख सकती। अगर ये गिरने भी लग जाए तो अपनी भरपूर कोशिश, अपनी जिंदगी को दांव में लगाकर इसे बचाने की पूरी कोशिश करेगी और कोई कसर उठा ना रखेगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का रहम अपने बंदों पर इससे बहुत ज्यादा है जो ये औरत अपने बच्चे के लिए रखती है। और वैसे भी गौर करने से ये बात बखूबी समझ में आ सकती है, वो अल्लाह ताला ही तो है जिसने बच्चों की परवरिश के लिए माँ बाप के दिल में मोहब्बत पैदा की है। ये मोहब्बत माँ बाप के दिल में खुद ब खुद नहीं हुई है, अल्लाह के डाले से हुई है। वरना हकीकत तो ये है कि अगर अल्लाह इस मोहब्बत को ना डालता तो माँ बाप से बढ़कर बच्चों का कोई दुश्मन ना होता। आपको पता है, माँ बाप को जितनी अजियत बच्चे देते हैं कोई दूसरा नहीं देता। जितनी तकलीफ माँ बाप अपने बच्चों की वजह से उठाते हैं ना, किसी दूसरों की वजह से नहीं उठाते, क्योंकि सबसे बढ़कर वो उन्हीं के लिए तकलीफ दे होते हैं, ना पैदाइश से लेकर बचपन से लेकर जवानी तक, इल्ला माशाल्लाह। वरना तो बच्चे मतलब तंग कर करके, तंग कर करके माँ बाप को कहना चाहिए कि अधमरा करके फिर बड़े होते हैं। हर शख्स खुद समझ सकता है कि जो अल्लाह ने मोहब्बत माँ बाप के दिल में, शफकत डाली है, मतलब यानी ये समझ लें कि उस मोहब्बत का खालिक भी वही हमारा मालिक है। खुद उसके अंदर फिर सोचिए, तस्वुर कीजिए कि अपनी मखलूक के लिए कैसी कुछ मोहब्बत मौजूद होगी, ये मैं और आप तस्वुर ही नहीं कर सकते। तस्वुर करें, फिर आपको खुद अपने मालिक से मोहब्बत होगी कि मेरे मालिक ने कैसे कैसे मेरी परवरिश की है, वो कैसे मेरा रब है, कैसा मेरा मोहसिन है, रबी मेरा रब है, वो मेरा रब है, वो मेरा पालनहार है, उसने मुझे पाला है। और अगर कभी किसी के माँ बाप को ले लेता है तो उसके बदले में खाला के दिल में मोहब्बत डाल देते हैं, पुप्पी के दिल में डाल देते हैं, अब्बा के बदले में चचा मामू के दिल में मोहब्बत डाल देते हैं। और कभी कभी तो आप यकीन करें कि किसी दाया, किसी नर्स के दिल में ऐसी मोहब्बत डाल देते हैं कि यानी जैसे माँ बाप मोहब्बत करते हैं। आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि उसी उसी खालिक और मालिक, उसी खालिक और मालिक की ये शान है, किसी इंसान के बस की बात नहीं है। तो कुरान के ये आयात पढ़कर हमें सबक लेना चाहिए कि आइए आज से ही हम तौबा और इस्तग़फ़ार करें, अपने मालिक को मनाने की कोशिश करें। मेरा रब अपने बंदों पर नहायत रहम करने वाला, बहुत मोहब्बत करने वाला है। इन्ना रब्बी रहीम वदूद, इन्ना इन्ना पहले आ गया, देखिए गौर कीजिए, इन्ना रब्बी। तो अब यहाँ पर बताया, क्या बताया अल्लाह ने कि मेरा रब अपने बंदों पर नहायत रहम करने वाला, बहुत मोहब्बत करने वाला है, इसीलिए उसने तुम्हें पहले खबरदार करने का इंतजाम फरमाया है, पहले से सारी बातें बता दी हैं कि तुम आइंदा के लिए बाज आ जाओ और पिछले जो भी मामलात कर चुके हो उसकी माफी मांगो और अपने अमाल के अंजाम बद से बच जाओ, अपने मालिक को राजी कर लो, उसके वफादार बन जाओ। यहाँ ये बात जो शुएब अलैहिस्सलाम की नसीहत है, काबिल गौर है। शुएब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे साथ शकावत, शकीउल कल्बी, मेरी मुखालफत, मेरी दुश्मनी, मेरी अदावत तुम्हें इस बात पर ना उभारे कि तुम अल्लाह के नाफरमान बन जाओ। हैं, बाज़ लोग ऐसे होते हैं ना, बाज़ लोग किसी की अदावत और मुखालफत में इतने आगे बढ़ जाते हैं, इतने बदमस्त हो जाते हैं, इतने नासमझ हो जाते हैं कि उन्हें अपने नफा और नुकसान का भी ख्याल नहीं रहता। वो इसकी हर बात को ठुकरा देते हैं, वहां उसके यानी पीछे चलने में, उसकी बात मानने में उनका अपना कितना ही जाती फायदा क्यों ना पोशीदा हो। आप फरमाते हैं कि मैं सच्ची सच्ची बातें तुम्हें सुना रहा हूँ, खुली खुली हकीकतें तुम्हें बता रहा हूँ, और तुम उनसे दूर भागते हो। ऐसा मालूम होता है कि तुम महज मेरी वजह से, मेरी दुश्मनी की वजह से उन हकायक को पीछे फेंक रहे हो, पसे पुश्त डालने पर बिल्कुल यानी अड़ गए हो। अकलमंद लोग ऐसा नहीं करते जो तुम कर रहे हो। वो किसी की अदावत में ऐसे अंधे होकर अपने आप को
बर्बाद नहीं करते, अकल से तो सोचो, बड़े जहां दीदा लोग हो तुम, मेरी मुखालफत में इतने दूर तो ना चले जाओ ना कि कामयाबियों के सारे रास्तों को बंद कर दो है? देखो जरा गौर करो अपने बारे गुनाह को देख कर, उसकी रहमत से मायूस ना हो, ये ख्याल ना करो कि उम्र भर तो उसकी सरकशी करते रहे, अब आखिर में क्या खाक मुसलमान होंगे है? यहाँ मायूसी की कोई गुंजाइश नहीं रखी गई है। अगर तो अपने गुनाहों पर इजहार नदामत करते हुए मगफिरत के तालिब होगे, मगफिरत तलब करोगे और आइंदा के लिए उसके साथ इताअत और यानी कहना चाहिए कि फरमाबरदारी वफादारी करोगे तो तुम्हें अल्लाह ताला अपने दामन रहमत में जगह अता फरमाएंगे। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर अल्लाह से वफादारी का पक्का अहद कर लो, कोई भी मोड़ हो, मौत से पहले पहले, बस जान गले में आने से पहले पहले, तो याद रखो अल्लाह ताला तुमको अपने दामन रहमत में जगह अता फरमा देंगे और उसकी मगफिरत का एक छींटा तुम्हारी उम्र भर की गलतियों और नादानियों के लिए काफी होगा, तुम्हारी किफायत करेगा। क्योंकि मेरा रब जिसकी रहमत इतनी वसी है कि उसकी वसात की मैं तुमको खुशखबरी दे रहा हूँ, जिसकी बारगाह इज्जत में हाजिर होने की मैं तुम्हें तरगीब दे रहा हूँ, जिसके दामने करम में सर छुपाने की मैं तुम्हें दावत दे रहा हूँ, उसकी रहमत बेपाया है, बे इंतहा है, उसका बहरे करम बेकरा है, उसकी इनायात का बादल जब बरसता है तो हर चीज को सैराब कर देता है, और न सिर्फ ये कि उसकी रहमत बेपाया है बल्कि जमीन व आसमान का वाहिद मालिक होने के बावजूद वो अपने बंदों से नफरत नहीं करता और उन्हें नजर हकारत से नहीं देखता बल्कि मोहब्बत फरमाता है जब तक कि वो जिंदा है। हाँ, कुफर पर मर गया, अब बात अलहदा हो गई। और जब कोई रोसिया शिकस्ता दिल, टूटा हुआ दिल, काला काला दिल, गुनाहों और गंदगियों से भरा हुआ दिल लेकर अपने मालिक के हुजूर में हाजिरी देता है, हाजिर होता है, तो उसे बे इंतहा मसर्रत होती है, मालिक को बे इंतहा खुशी होती है। मैं तुम्हें ऐसे रहीम और वदूद के दरबार में पहुंचाने और माफी मांगने के लिए इतना बेचैन और बेकरार हूं कि क्या बताऊं। बस दो नाम तुम्हें बता दिए, वदूद मुबालगे का सीखा है, बहुत मोहब्बत करने वाला, रहीम, वदूद, रहीमुन भी है वदूदुन भी है। उसके दरबार में आ जाओ, शर्मसार हो जाओ, अपने आप को उसके सामने झुका दो, देखो उसकी रहमत इतनी ज्यादा है कि तुम्हें अपनी रहमत की चादर में ढांप लेगा और तुम्हें फिर अपने पिछले गुनाह याद नहीं दिलाएगा, वो बहुत मेहरबान मालिक है। आओ तो सही, फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सुजूद, फिर दिलों को याद आ जाएगा पैगाम सुजूद, फिर जबी खाके हरम से आशना हो जाएगी, आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, आंख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, शब गुरेजा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से। इंशाल्लाह अल्लाह हमें तौबा की तौफीक दे, वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह।